इस वक्त हम राजा रघुवंशी के घर पे मौजूद हैं और आज राजा के 13वीं का कार्यक्रम है। उनके पिता अशोक रघुवंशी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। सीधे उन्हीं से बातचीत करते हैं। आज बेटे के 13वीं का कार्यक्रम है, कितना याद कर रहे हैं अपने बेटे को? मैं मेरे बच्चे को बहुत मिस कर रहा हूँ। वो मुझे उम्मीद जो मैंने करी थी कि मेरे बच्चे से शादी करूँ, उनका पोता पोती का दादा बनूँ, तो वो उम्मीद ही ख़त्म हो गई। उस हत्यारा ने जो करा उसको आपातकाल की सजा सुनना चाहिए। मौत से कुछ नहीं होगा, काला पानी सजा होना चाहिए। ऐसे फांसी तो उसको छूटने के बाद फिर वो हरकत करेगी, उसके निगाह में पूरा कौन कहाँ है और फिर वापस मर्डर करना चालू कर देगी। अभी 25 साल की है, बाद में 40 की हो जाएगी, 45 की हो जाएगी, फिर छूट के आएगी। छूटे आएगा फिर उसका वो कारनामे चालू हो जाएंगे। परिवार क्या उसके परिवार के लोग आज यहाँ पर आए?